हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी, तो आज एक सोनी का होम थिएटर आया मेरे पास, जिसका मॉडल नंबर देख सकते हो WWD40। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या था मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। इसको मैंने ठीक कर दिया है, बाकी आपको बताते हुए प्रॉब्लम क्या थी इसमें दोस्तों। तो दोस्तों ये सोनी का होम थिएटर मेरे पास आया था। इसमें जो है बूफर का साउंड जो है एकदम सही आ रहा था। अगर वॉल्यूम हम ज़्यादा बढ़ाते थे तो बेस साउंड तो सही आ रहा था, लेकिन स्पीकर के साउंड जो है वो कट ऑफ मार रहा था, मतलब आ रहा है जा रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रहा था बोले तो। इसमें हमने चेक किया था, तो यहाँ पर हमने चेक किया आईसी पे वोल्टेज प्रॉपर जा रहे हैं क्या नहीं जा रहे हैं। तो हमने आईसी को चेक किया था उस टाइम पे, तो आईसी के वोल्टेज जो है इसमें आप देख सकते हो 3.2 समथिंग जा रहे थे। तो यहाँ पर मैंने चेक किया था आईसी का, आप देख सकते हो 3110D2 आईसी नंबर है, जो कि इजीली आजकल मिल जाता है। और भाई अंकल क्या तो दोस्तों हैं, तो दोस्तों हमने यहाँ पर आपको दिखाते हैं इसका इनपुट। तो इनपुट इसमें हमने देखा था यहाँ पर 3.2 आ रहा था वोल्टेज, प्रॉपर तो आ रहे थे, लेकिन जैसे हम साउंड को बढ़ाते थे तो बेस के वहाँ पर जो वोल्टेज थे 3.2 यहाँ भी आ रहे हैं, इनपुट इसका 3.2 ही है। तो उस टाइम पे यहाँ पर जो है बेस का साउंड का मतलब वोल्टेज अप डाउन नहीं हो रहा था। तो हमने इसका वोल्टेज चेक किया वॉल्यूम बढ़ा के, गाने वाने बजा के। तो दोस्तों यहाँ पर जो है 3.2 से अप डाउन हो रहा था वोल्टेज, और जैसे हम आवाज़ कम करते थे या वॉल्यूम थोड़ा कम करते थे तो 3.2 इस पर प्रॉपर बनता था। तो दोस्तों फिर मैंने इसको निकाल के चेक किया आईसी को, फिर मैंने बजाया तो इसमें 3.2 सही आ रहे थे वोल्टेज। आईसी को निकाल के ओपन करके इसको लगाया था मैंने, सेट ऑन करके चलाया तो बेस आ रहा था, और इसमें वोल्टेज भी प्रॉपर सही बन रहे थे 3.2। तो दोस्तों मेरे पास एक मेरे पास जो आप मिल जाता है आसानी से आजकल एक बोर्ड, मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये जो बोर्ड है ये यूनिवर्सल साउंड बोर्ड है, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाता है। इसको हम एलईडी में यूज़ कर सकते हैं और अपने होम थिएटर में आउटपुट वोल्टेज देके मतलब साउंड आउट निकाल सकते हैं। तो इसमें 3110 आईसी नंबर था 3110D करके। तो हमने इसका आईसी निकाल के हमने इसमें चेक किया, इसका आईसी वॉल्यूम आईसी लगा दिया प्रॉपरली। तो हमने चेक किया तो बेस जो है एकदम ठीक ठाक आ रहा था, और ऊपर से साउंड भी अब ठीक ठाक हो गया। तो मतलब इतना इजी था, ज़्यादा मुश्किल नहीं हुई। अब वोल्टेज जो है वोल्टेज पे अप डाउन नहीं हो रहे, फॉल्ट हमारा आईसी का ही था। आईसी हमारा लोड नहीं दे रहा था, ताकि क्या पता आईसी शॉर्ट हो, जो कि वोल्टेज पे अप डाउन कर रहा था। तो हमने आईसी को चेंज कर दिया, तो प्रॉपर अब साउंड आ रहा है। तो आप देख सकते हो सोनी का होम थिएटर है। तो दोस्तों हमारा सेट जो है ओके हो गया, तो हमारा सेट जो है ओके हो गया है, जो कि हमने आईसी निकाल के आप देख सकते हो। इसमें हमने 31 आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये TP है 3110D2। तो हमने इसमें से निकाल लिया था और हमने साउंड इसको आईसी दे दिया, तो साउंड भी अब बढ़िया आ रहा है। मैं आपको ऑन करके चला के दिखाता हूँ दोस्तों। जैसे हम साउंड बढ़ाते थे तो मतलब स्पीकर के साउंड जो है कम बेसी हो रहा था। तो मैं आपको अभी चला के दिखाता हूँ। एक सेकंड दोस्तों, मुझे कार्ड पेन निकालना पड़ेगा। काफ़ी दिनों से दोस्तों वीडियो नहीं आ रही थी।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन लगी हो, तो और भी वीडियो और इन्फॉर्मेशन के लिए टेक्नो इलेक्ट्रॉनिक को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। तो ऐसी वीडियो और आती रहेगी, अब रेगुलर आएगी। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच। आप अगर लाइक और सब्सक्राइब करोगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा, मैं मोटिवेट होऊंगा। तो दोस्तों धन्यवाद।